दोस्तों सलाम आदाब कैसे हैं आप आज के इस वीडियो में हम आपके लिए कशीदे का फन और उसकी अजय गर्की भी लेकर आए हैं कशीदे की तारीफ क्या है कशीदे की किसमें क्या क्या है और उसकी अजय क्या है तो आइए चलिए जानते हैं कशीदे की तारीफ के बारे में कशीदा जो है ये अरबी जुबान का लफ्ज है जो कसर से बनाए किससे बनाए कसरत से बनाए ये भी अरबी जुबान का लफ्ज है वो सीधा सवाल आता है कि गजल किस जुबान का लफ्ज तो गजल भी अरबी जुबान का लफ्ज है मरसे भी अरबी जुबान का लफ्ज है और कसीदा भी अरबी जुबान का ही लफ्ज है लेकिन उर्दू जो है वो तुर्की जुबान का लफ्ज है तो कसीदा यहाँ पर अरबी जुबान का लफ्ज है किससे बना है कसत से बना है जिसके मायने होते हैं मगज गलीज या हड़ा मगज के होते हैं यानी मोटा दिमाग तो इतलाह में कशीदा ऐसी कहा जाता है जिसमें किसी की तारीफ या बुराई का इरादा करते हुए एक मुसलसल नज्म तहरीर की जाती है तो यहां पर आ रहा है हमारे कसीदा अरबी जुबान का लफ्ज है अरबी जुबान का लफ्ज किससे बना है ये? कसर से कसत से बना है इसके मायने क्या है मगज गलीज या गाड़ा मगज तो इस तरीके से कसीदा अरबी जुबान का लफ्ज है इसके मायने हैं मगज गलीजे अघाड़ा मगज के हैं मोटा दिमाग तो यहाँ पर कसब जो लफ्ज आया है उसके मायने और ये भी होते हैं इरादा करना यानी किसी की तारीफ या मुजम्मत का बुराई का इरादा करके कोई मुसलसल नज्म तहरीर करना यह कहलाता है कशीदा तो हो गया हमारा लफ्ज कसीदे की तारीफ और कसीदा जो है अपने मौजूद से ही जमा रहता है, है जब कोई नज्म किसी की तारीफ या बुराई में लिखी जाए मदह या हुजूम में लिखी जाए तो वो कहलाया कसीदा अब कसीदा जो है इसकी दो तरह की किस्म होती है पहला कसीदा आएगा हमारे तमहीद या कसीदा और दूसरा कसीदा आएगा हमारे खिताब या तो यहां पर हमारा आ रहा है पहला कसीदा कसीदे की किस्म पहली आएगी तमहीदिया और दूसरी आएगी खिताबिया अब देखिए दोनों किस्म आई है पहली आई तमहीदिया दूसरी खिताबिया तो तमहीदिया कसीदा किसे कहा जाएगा तमहीदिया कसीदा उस कसीदे को कहा जाता है जिसमें तजबीब और गरीज शामिल होती है यानी कसीदा तजबीब और गरीज से शुरू होता है तजबीब यहां पर इस्तेमाल की जाती है और खिताबिया कसीदा उससे कहा जाता है जिस कसीदे में डायरेक्ट मधे से ही कसीदे की शुरुआत की जाती है तो वो होता है खिताबिया कसीदा अब ये हो गए हमारे कसीदे की इकसाम कसीदा और खिताबिया कसीदा गजल की तरह ही कसीदे का भी पहला शेर मतला होता है और बाकी शेरों में रदीफ और काफिया की पाबंदी पाई जाती है क्योंकि गजल जो है वो कसीदे से ही निकली है तो गजल का फॉर्म और कसीदे का फॉर्म एक जैसा होता है आइए पढ़ते हैं कसीदे की अजाए तरकीब के बारे में कि इसकी कितनी अजय तरकीबी है अजाए तरकीबी कितने जुस्से मिलकर के कसीदा बनता है तो पहला आता है यहां पर तशबीब क्या है तशबीब जबीब तस्बीब जो है इसको तमहीद भी कहा जाता है तमहीद भी इसको कहा जाता है अब तस्बीब जो होती है कसीदा निगार जब कसीदा पेश करता है किसी बादशाह की शान शोकत में या किसी रईस की शान शोकत में तो वो जब कसीदे को पेश करता है तो सबसे पहले वो तजबीब या तमहीद को गाता है तजबीब कशीदे के उस जुज को कहा जाता है जहां कशीद निगार कसीदा गाने के लिए माहौल फिजा की बातें करता है यानी इन शेयरों के जरिए इन अशारों के जरिए माहौल बनाता है ताकि जो लोग उसकी तरफ तोजो नहीं दे रहे हैं सब उसकी तरफ मुतवज़ो हो जाए तो इस जुज के अंदर वो कशीद निगार माहौल फिजा की बातें करता है कोई अच्छा अशार गाता है या खुद की तारीफ करता है या कोई भी ऐसे अशार गाता है जिससे लोग उसकी तरफ मुतवज़ो हो जाए इन अशारों का कसीदे से कोई लेना नहीं होता है ये केवल माहौल बनाने के लिए गाए जाते हैं तो आता है दूसरे वो है दूसरा ये जो दूसरा दूसरा गरीज इसके अंदर क्या होता है कि कसीदा निगार कसीदे में तशबीब को गाते गाते दो चार अशार ऐसे कहता है जिससे वो

तस्वीफ तो से मधे की तरफ ले जाने वाले दरमियानी कड़ी होंगे यानी लोगों को पता नहीं लगेगा कि कब वो माहौल उजा की बातें करता करता मधे की तरफ आ गया है तो दरमियानी कड़ी तो के लाई हमारे गरीज तो तस्वीब और मदह के दरमियानी कड़ी गरीज कहलाती है तो ये दूसरा तो जुज हमारा हो गया तीसरा जुज इसका मध है क्या है मध है का सबसे अहम जुज ही है कसीदा लिखा इसलिए जाता है कि किसी की मदह या मुजम्मत की जाए अगर मदह यानी के अंदर लिखा गया है तो तारीफ की जाएगी और किसी में लिखा गया है तो, की जाएगी। तो इस हिस्से के अंदर शायर दिल खोल करके मदह या मुजम्मत करता है यहाँ पर का अमीज जुबान का इस्तेमाल होता है शायर बहुत बड़ा चढ़ाकर बातचीत करता है तो इस तरीके से वो अपने हीरो की किसी बादशाह रईस की तारीफ करता चला जाता है और बड़ा छा करके तारीफ करता रहता है तो ये सबसे अहम जुज है कसीदे का मद है इसके बाद है उसने तलब या दुआ उसने तलब और दुआ दुआ अब देखिए दोस्तों कसीदा निकाल कसी, कसी लिख कर लाया है किसी या रईस की शाह में तो वो इसलिए लिख कर लाया है कि उसको वहां क्या है कुछ गरज है गरज है? की रुपयों की गरज है या उसको जो चीज चाहिए वो क्या करेगा मदे के गाते गाते एकदम उसमें तलब की तब आएगा और बादशाह से अपने लिए कुछ तलब करेगा कुछ मांगेगा तो वो कह लाएगा इसका उसने तलब और जब बादशाह उसकी जो मांग है उसकी डिमांड है पूरी कर देगा तो फिर वो बादशाह उसी हिस्से में दुआ करेगा लंबी उम्र की सल्तनत कायम रहने की तो इस तरीके वो दुआ करेगा तो इस तरीके से हमारे मर्सी के चास जाते हैं तशबीब इसमें माहौल फिजा की बात की जाएगी गरीज तशबीब और मधे के दरमानी कड़ी यानी तशबीब से मदहे की तरफ आने की कुछ अशा शायर कहता है है सबसे अहम चुज है इसके अंदर शायर अपने हीरो की जिस पर कसीरा वो लिखकर लाया है उसकी दिल खोल कर तारीफ करेगा हम्दो सना करेगा उसके बाद वो अपने लिए कुछ रकम की मांग करेगा उसने तलब करेगा अगर वो यहाँ चाहता है तो अगर वो चाहे तो उसने तलब नहीं भी करे अगर उसको कुछ लेना नहीं हो तो फिर वो बादशाह की आज दिस में कसीदा लिखा गया है उसके लिए दुआ करेगा तो इस तरीके से दोस्तों ये है कसीदा का फन, तारीफ, और की। जो हमने आज पढ़ी है तो चलिए दोस्तों चलते हैं और तो मिलते हैं नए वीडियो में नई नॉलेज के साथ अगर आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए कमेंट्स कीजिए दोस्तों चलिए चलते हैं आप इसको प्रैक्टिस करते रहिए जोनिंग की तारीख यहाँ बोलकर बयान की है आप उसको यहाँ पर लिख लीजिए कि तभीले किसे कहते हैं किताबे किसे कहते हैं तस्वीर बरीज मदर उसने तो किसे कहते हैं तो आप यह पढ़ते हुए सामने लिख लीजिए चलिए चलते हैं मिलते हैं नए वीडियो नए नॉलेज के साथ